ट्रक चलाते हैं और कितना कमाते हैं, कुछ बचाते भी हैं या सारा उड़ाते हैं। फिर कहती और सुना है लोगों से ये नशे में होते हैं, इनकी टेर में गाड़ी चलती है और ये कम ही सोते हैं, इनकी आंखें सदा ही लाल रहे और जेब में इनके माल रहे, एक दिन की तो कोई बात नहीं है, बाहर ही पूरा साल रहे। रघु मैं जवाब देता, मैं हाँ ये सच है, कम ही सोते हैं, इनकी 24 घंटे ड्यूटी है और ये हमेशा लोड पे होते हैं। जो टेर की तुम बात कर रहे हो ये बड़े रिस्क पे जीते हैं, ट्रक वालों से इतनी नफरत क्यों, क्या ये आपके बाप की पीते हैं। तो मैं पंजाबी जा ये पिंडों पर